शब बरात ललतलमबारक़ा की ख़ूबसूरत घड़ियों में अल्लाह के घर में हम लोग हाजिर हैं अल्लाह ताला इस मुकद्दस रात की सारी बरकतें रहमतें हमें नसीब फ़रमाए जिन लोगों की इस माह इस शब मुबारक में मकफरत होती है रब करीम हमें भी उनमें शामिल फ़रमाए दुनिया के अंदर ताल्लुक लगाना बड़ा आसान होता है और उसको निभाना बड़ा ही मुश्किल होता है बड़े शौक से बड़े ओक़ से बड़ी दिलचस्पी से लोग ताल्लुकात बनाते हैं वक्त गुजरने के साथ साथ ताल्लुक में कमजोरियां आने लगती हालांकि कमजोरी इंसान के अपने अंदर होती है वो अपने शौक को बरकरार नहीं रख सकता को बरकरार नहीं रख सकता उसके आसाब थकते हैं उसकी निगाहें थकती हैं उसकी जुबान थकती है वो बजाय इसके कि अपनी थकावट की बात करे वो सामने वाले की कमजोरियों का जिक्र शुरू कर देता है ताल्लुक सोच समझ के लगाएं गौर करके लगाएं। इमाम गजाली रहमत ला तरमाया करते थे मैं ज्यादा हुकूक़ अदा नहीं कर सकता लिहाजा ज्यादा दोस्तियाँ नहीं बनाता हमारे यहाँ जब रिश्ते बनते हैं तो फिर लोग कहते हैं कि जो मेरा है वो तेरा है और जो तेरा है वो मेरा है और जब इख्तलाफ होता है तो फिर चाय की प्याली का भी हिसाब करने लग जाता है फिर कहते हैं वो लाहौर एक दफ़ा मैं और तो इकट्ठे गए थे तो किराया मैंने दिया था वो भी तेरा आधा बनता है फिर लोग हिसाब करने लग जाते हैं कोरे वर्क किताब नहीं होंगे पत्थर दिल गुलाब नहीं होंगे बुल्ले ही सोच के लाई फिर यारा नाल हिसाब नहीं होंगे एहतियात के साथ दोस्ती लगाएं और जब लगा लें जब दोस्ती लग गई जब आपने लगा ली फिर आप इस बात पर जरूर गौर करें कि अब उसको निभाना है और मेरे नबी करीन अली सलाम ने रिश्ते तोड़ने वाले को बड़ा ही नापसंद किया है हुजूर ने फरमाया कि रिश्ते तोड़ने वाला जन्नत में नहीं जाएगा रिश्ते जोड़ने वाले लोग जन्नत में जाएंगे तोड़ने से मना किया बल्कि नबी करीम तो सलाम ने हुक्म दिया फरमाया जो तुझसे तोड़े तू उससे जोड़ ये बेहतरीन सिला रहनी है। और नबी करीम सलाम ने एक जुमले में इस बात को बड़ा खोल के बयान किया हुर फरमाने लगे हुसन मिनाल ईमान रिश्ते अच्छे तरीके से निभाना ये ईमान का हिस्सा है अच्छे तरीके से ताल्लुक को निभाना अच्छाई के साथ ये ईमान का हिस्सा है ताल्लुक को अच्छे तरीके से निभाएं, वो कोई भी रिश्ता हो और जिंदगी में मेरी ये बात याद रखे मेरे दोस्त अगर आप सामने वाले को देख के ताल्लुक निभाएंगे तो ये तीन दिन भी नहीं निभ सकेगा ताल्लुक जब भी निभाना है आपने खुद निभाना है आप फैसला कर लें कि आप निभा सकते हैं कि नहीं निभा सकते अगर आप ये कहेंगे कि वो जितना चलेगा मैं उतना चलूंगा तो ये तो कम जरफी है आला जरफी तो ये है कि वो जितना भी चलेगा मैं उसके साथ सही सही चलूंगा वो बाबा बुल्ले शाह रहा ने कहा था बुल्ले वो दीओ जाने सानू अपनी तोड़ निभा लें दे वो क्या करता है वो मामला उसका है मैंने तो ये देखना है कि मेरा रवैया कैसा है किस तरह का है ताल्लुक सही निभाए सही और कोशिश करें कि रिश्ता निभ जाए दरवेश कहा करते थे कि पानी पर रंगा रंग कड़े पर यारो असी ते पर उसदा जानिए जिसका तोड़ चढ़े आखिर तक ताल्लुक सही निभाए बंदों से ताल्लुक भी बिल्कुल ठीक निभाएं और रब रसूल से रिश्ता भी बिल्कुल सही निभाए सही कोई चक्कर नहीं कि मैंने शुरू कर ली है तो मैंने पढ़ ली है तो अब मैंने छोड़ दी है ताल्लुक अल्लाह रसूल से ना सही निभाएं कुरान मजीद ने कहा या लाहा हक्का हक ही ईमान वालो अल्लाह से डरो और इतना डरो जितना डरने का हक है वाल वंतुम मुस्लिम कलमा पड़ा है तो अब मरते दम तक मुसलमान ही रहना फरमाया मरना इस हाल में कि तुम मुसलमान हो मरते दम तक मुसलमान रहना ये ना हो कि कुल वाले दिन तुम मुसलमान हो और शादी वाले दिन पता नहीं तुम क्या हो यह ना हो कि जनाजा उठे तो पता चले कि मुसलमान है लेकिन जब बेटे की बरात जाए तो फिर पता ही ना चले कि मुसलमान है कि ये हिंदू है माजल्ला हर वक़्त मुसलमान रहना हर लम्हा हर घड़ी मुसलमान रहना और ये रिश्ता निभाना यहाँ तक कि तुम मरो तो मुसलमान ही मरना मेरे असब रहमत एक शख्स को मुरीद किया तो वजीफ़ा बताया वो हमारे यहाँ जो सादे सादे वफ़ है ना वो लोग कहते हैं ये तो आपने वही बात बताई है शादी सी कोई गहरी सी बात बताए कोई ऐसा तगड़ा जुमला बताएं कि बस मैं उस वजीफे को पढूं तो बस इधर मैं पढूं तो उधर हिजाब सारे उठ जाए शौक होता है ना और सब रहमतुल्लाह ता ने बहुत सारे लोगों को मुरीद करते थे तो कहते थे बेटे पहला कलमा पढ़ना है लाला मुहमदल सल्ला फरमाते ये पहला कलमा पढ़ना और इतना पढ़ना इतना पढ़ना इतना पढ़ना इतना रट लेना कि जब तुम दुनिया से जाओ तो किसी को याद ना कराना पड़े बल्कि तुम्हारी आदत हो कि जब भी कोई तुम्हारी जुबान से लफ्ज निकले तो वो कलमा तैयबा ही निकले ऐसे ना हो कि दुनिया याद कराती फिरे कि कलमा पढ़ो कलमा पढ़ो ना इतना रट कि हर वक्त तेरी जुबान पे रहे सल्लल्लाहु अलैहि और नबी करीम सलाम ने भी फरमाया फरमाया अबुलकर लाला इला। सारे कलिमात अल्लाह को पसंद है लेकिन फरमाया जिक्र में से जो बेहतरीन जिक्र है अफजल जिक्र है वो ला का ताल्लुक अल्लाह रसूल के साथ सही करके निभाए हमारा ये मामला बन गया है बच्चों से रिश्ता रोग रोज निभाते हैं। दिहाड़ी नहीं छोड़ते कि मेरे बच्चे हैं रोटी कैसे खाएंगे बहन भाइयों से रिश्ता रोज निभाते हैं कोई शादी नहीं छोड़ते आप यकीन करें कि बड़ी सख्त मुश्किल भी हो और भतीजी और भांजी की शादी हो तो छुट्टी नहीं हो सकती सवाल ही नहीं पैदा होता आप ये रिश्ता छोड़ सकते हैं ये तो इतनी बड़ी दरार पड़ जाएगी हालांकि अगर बहन भाई को पता भी हो कि ये मुखलिस है तो फिर भी आप छुट्टी नहीं कर सकते वो कहेंगे कि शादी में नहीं आया मेरे बच्चे की खुशी में नहीं पहुंचा मेरा तेरा रिश्ता क्या है मेरे दोस्तों बहन भाइयों से रिश्ता रोज निभाते हैं माँ बाप से रिश्ता रोज निभाते हैं एक हदीस पाक में नबी करीम सलात सलाम ने फरमाया बीवी को रोज़ खर्चा दोगे ना एक दिन नहीं दोगे तो वो कहेगी तुमने तो कभी दिया ही नहीं तो ये लफ्ज़ बोलेगी यानी आपको रोज़ निभाना है अगर एक जगह पे आप कमज़ोरी दिखाएंगे तो वो कहेगी मैं तो जब से आई हूं दुखी हूं वो तो रोज ये बात करेगी दुनिया के साथ आपको ताल्लुक रोज निभाना है रोज रिश्ता निभाना है कितनी अजीब बात है ना कि बाकी सारे रिश्ते रोज निभाए और नमाज वाला रिश्ता कुरान वाला रिश्ता दरूद वाला रिश्ता यारो ये कितनी कमजोरी है हमारे अंदर कितनी कमजोरी है अल्लाह ये तो नहीं ना कहता कि तू नमाज पढ़ेगा तो फिर रोटी दूंगा हालांकि आप छह छुट्टियां कर लेना फैक्ट्री से तो फैक्ट्री का मालिक कहता है कि मैंने मुफ्त में नहीं पालना तुझे चल निकल दौड़ खुदा के बंदो रब करीब रोज खाना देता है रोज जिंदगी देता है रोज सांसे देता है रोज अल्लाह ताला नवाजता है रोज अपनी जमीन पर चलने का मौका देता है रोज आसमान की छत देता है तू कहता है मैं कभी कभी नमाज पढ़ता हूं तू कहता है जी मैं जुमे की नमाज पढ़ता हूं तू कहता है जी मैं बस रमजान के रोजे बड़ी मुश्किल से रखता हूं ऐसे ना करें इस ताल्लुक को सही करके निभाए सही करके इस रिश्ते को सही करके निभाए हजरत उस्मान गनी रदी अल्लाह फरमाया करते थे जब से मैंने ये अपना हाथ सीधा नबी पाक के हाथ में दिया है ना बैत की है जब से ये हाथ हजूर के हाथ में दिया है फरमाया करते थे मैंने अपना सीधा हाथ फिर दोबारा अपनी शर्मगाह को भी कभी नहीं लगाया कि यार ये इतने मुकदस हाथों से होके आया है तो अब मैं दोबारा शर्मगाह को लगाऊंगा पलट कर अपनी शर्मगाह को भी कभी अपना हाथ नहीं लगाया कभी भी हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गंजे शकर रहमतल्ला ले के एक मुरीद थे बाबा साहब से मुरीद हुए तो बाबा साहब फरमाने लगे हाथ मुझे दिया है तो मेरा ही रहने देना अब जगह जगह ना भागते फिरना नवे नवे ना यार बनाइए वांग कमीने अलों का अब जगह जगह ना घूमते फिरना उसने कहा हु ठीक है सही हो गया बस हर आदमी के लिए ये हुक्म नहीं और जिस रंग में ये बात कर रहा हूं उसी रंग में लेना लोग रंग भी बदल लेते हैं ना बातों का जिस रंग में बयान कर रहा हूं ना वादे निभाने की सिर्फ बात कर रहा हूँ वरना अल्लाह तबारकवा तला का, का फजल है मेरे एक दोस्त हैं पीर साहब तो वो मुझे कहने लगे मैंने अपने मुरीदों को कहा है किसी और की तकरीर नहीं सुननी किसी और की महफल में नहीं जाना आपने भी कहा है कि नहीं कहा तो मैं चुप कर गया कहने लगे आप बोले ना कहा कि नहीं कहा प्यार से कर रहा हूं चलो बात आ गई है तो आज कर देता हूं आप प्यार वाले लोग बैठे हैं ना कर लो मोहब्बत वाली बात वो मुझे कहने लगे कि आपने भी कहा है कि नहीं कहा मैंने कहा आपको क्या टेंशन है कहने लगे मैंने आपके दो चार मुरीद फलान जगह बैठे हुए देखे हैं मैंने कहा मैंने नहीं कहा कहने लगे क्यों